इस सीजन सर्दी जुकाम से बचने के लिए 2 ऐसे प्राणायाम जो आपको तुरंत ही गर्मी का एहसास दिला देंगे। फर्स्ट वन, भस्त्रिका प्राणायाम। मेक अ फिस्ट लाइक दिस। इनहेल भी फोर्सफुली करना है, देन एक्सहेलेशन भी फोर्सफुली करते जाना है, इस तरह। And the second one, सूर्यभेदी प्राणायाम। मेक विष्णु मुद्रा like this. इनहेल करना है राइट नॉस्ट्रल से, देन एक्सहेल करते जाना है लेफ्ट नॉस्ट्रल से। ध्यान रखें, अगर आप हाई ब्लड प्रेशर के पेशेंट हैं तो अवॉइड करें दीज 2 प्रैक्टिसेस।